सब्सक्राइब करें एसजी सपोर्ट चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप देख पाएं हमारे आने वाली वीडियोस को सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एसजी सपोर्ट के इस चैनल में। मैं बोल रहा हूँ एसजी फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में नेचर श्योर का थंबा वंडर हेयर ऑयल। फ्रेंड्स, मैं बता देना चाहता हूँ ये ऐसा ऑयल है जो कि आपके बालों को मजबूत बनाता है, घना बनाता है, आपके बालों का टूटना झड़ना जड़ से खत्म करता है, साथ ही साथ डैंड्रफ की समस्या को भी कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं इसका रिव्यू लेके आया हूँ क्योंकि हमारे कई सारे व्यूवर्स कमेंट कर रहे थे कि सर आप एक ऐसा तेल बताइए जो कि बिल्कुल आयुर्वेदिक हो, बिल्कुल केमिकल का इस्तेमाल ना किया गया हो। तो ये बिल्कुल भी केमिकल का इस्तेमाल इस तेल में नहीं किया गया है और उसके अलावा ये आपके बालों की सभी समस्याओं को दूर करता है, जैसे कि बालों का टूटना झड़ना या फिर काफ़ी ज़्यादा आपके बालों में डैंड्रफ जब हो जाते हैं तो आपके बाल कमज़ोर हो जाते हैं, तो बालों की कमज़ोरी को दूर करना। उसके अलावा इसे लड़के लड़कियां अडल्ट टीनेजर हर तरीके के लोग लगा सकते हैं। तो इसकी खास बात यह है कि इसे लड़के लड़कियां हर तरीके के लोग लगा सकते हैं, क्योंकि कुछ तेल्स होते हैं जो कि केवल लड़कों के लिए होते हैं, या फिर कुछ ऑयल होते हैं जो कि केवल लड़कियों के लिए होते हैं, लेकिन इसे मल्टीपर्पज़ लोग लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं इसकी पूरी जानकारी देने वाला। इसकी प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है, ये ज़्यादा महंगा भी नहीं है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। लेकिन उन सभी चीज़ों को बताने से पहले कहना चाहूँगा दोस्तों कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबा लीजिए ताकि आने वाली इसी तरीके की वीडियोज़ को बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसकी पैकेजिंग देख लेते हैं। ये एक कार्टन बॉक्स में है जो कि वाइट कलर के कार्टन बॉक्स में है। और बेसिकली सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि इसे किस किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बूस्ट हेयर ग्रोथ, मैंने जैसे कि आपको बताया था, बालों को घना बनाने के लिए, मजबूत बनाने के लिए, मतलब बालों की ग्रोथ के लिए। और दूसरा प्रिवेंट ग्रेइंग एंड हेयर फॉल, मतलब आपके बालों का जो टूटना झड़ना होता है उससे जड़ से ख़त्म करेगा। और हेयर काउंट को बढ़ाएगा और लेंथ को बढ़ाएगा, मतलब आपके बालों की लंबाई को बढ़ाएगा और आपके बालों की संख्या को भी बढ़ाएगा। अगर आपके सिर में बाल कम है तो उगाने में भी ये मदद करता है। तो ये तेल काफ़ी अच्छा होने वाला है दोस्तों। उसके अलावा सबसे पहले मैं इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने इसे ओपन कर लिया है और इसकी जो अंदर की बॉटल है, ग्रीन कलर की ट्रांसपेरेंट बॉटल है, जिसपे अंदर वही सारी चीज़ें लिखी हुई जो बाहर के कार्टन बॉक्स पे लिखी हुई थी। तो इस ऑयल को मैं आपको अब थोड़ा सा निकाल के भी दिखा देता हूँ। तो ये ऑयल यहाँ पे निकल के आ जाता है फ्रेंड्स। अभी बाद में मैं बताऊँगा, इसके इंग्रेडिएंट वगैरह बताऊँगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे एक सील लगी हुई है, जो सील मैं सबसे पहले हटा देता हूँ। तो यहाँ से सबसे पहले मैं इस सील को हटाता हूँ और उसके बाद हम इस ऑयल को थोड़ी सी मात्रा में देखते हैं। तो ये ऑयल एक ट्रांसपेरेंट लुक में आया है, जैसे कि बेसिकली ऑयल्स होते हैं कुछ उसी फॉर्म में। ये भी थोड़ा सा चिपचिपा सा है। तो हमें इस तरीके से लेने के बाद में अपने बालों को नहाने के बाद में या फिर किसी भी समय लगा सकते हैं फ्रेंड्स। आप अपने अकॉर्डिंग लगाइएगा, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। जब आप कंफर्टेबल हो तब आप इस ऑयल को लगाइएगा। और इसे तो मैंने लगा लिया है। और ये इस ऑयल में जो चीज़ें पड़ी हुई हैं उन चीज़ों को भी मैं बताऊँगा। इसकी जो स्मेल है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है फ्रेंड्स। ये काफ़ी ज़्यादा महकदार ऑयल माना जा रहा है। नेचर श्योर के पहले भी कई प्रोडक्ट के मैंने कई ऑयल्स के रिव्यू दिए हैं, तो उसके जो परफ्यूम थी, मतलब जो महक थी, वो उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन इस ऑयल की महक काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानी जा रही है। तो फिलहाल मैं इसे बंद कर देता हूँ। उसके बाद मैं बात करूँगा इसके इंग्रेडिएंट की, कि इसमें किस तरीके के इंग्रेडिएंट मिलाए गए हैं जो कि इतना अच्छा इस तेल को बनाते हैं। तो फिलहाल मैंने इसे बंद कर दिया है और अब हम इसमें देखेंगे इंग्रेडिएंट कौन कौन से हैं। इसमें फ्रेंड तंबा का इस्तेमाल किया गया खास तौर पे, जो कि हाईलाइटेड किया गया तंबा वंडर हेयर ऑयल। और उसके अलावा भृंगराज का इस्तेमाल किया गया है, क्रांच का इस्तेमाल किया गया, कपूर कचरी का इस्तेमाल किया गया, तिल के ऑयल का इस्तेमाल किया गया। तो ये जो तंबा वंडर ऑयल है फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल बेसिकली आप किसी भी समय कर सकते हैं। इसमें प्रिस्क्रिप्शन है ओनली फॉर लोकल एक्सटर्नल एप्लीकेशन, डू नॉट इंगेस्ट ओरली, कीप अवे फ्रॉम चिल्ड्रेन। फ्रेंड्स, इसे बच्चों के पास से दूर रखना है। ये ज़्यादा खतरनाक तो नहीं है, लेकिन आप बच्चों के पास से इसे दूर रखिए। और मैं कह देना चाहता हूँ कि आप इसे नहाने के बाद में लगाइए या फिर किसी भी समय लगा सकते हैं, लेकिन आप एक प्रॉपर रूटीन के साथ में लगाइए। अगर आप इसे डेली सुबह लगाते हैं तो सुबह ही लगाइए, और शाम को भी लगाते हैं तो शाम को भी लगाइए। तो आप एकदम परफेक्ट रूटीन के साथ में लगाइए। फ्रेंड्स, इसकी मैं प्राइस बता देता हूँ। इसकी मार्केट की प्राइस है 340 रुपये और इसकी क्वांटिटी है 110 ml। तो ये 110 ml का प्राइस 340 रुपये में आप किसी भी
मैं कह सकता हूँ मैं इसकी लिंक दे दूंगा। फ्रेंड्स मैं इसकी लिंक दे दूंगा जहाँ से आप इसे आसानी से ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, तो आप वहाँ से ले लेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे भी ये आसानी से अवेलेबल हो जाएगा, तो आप वहाँ से ले लीजिएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया नेटवर्क पर शेयर करें ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।